हेलो व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। जी, सुहागा के बारे में आपने सुना तो होगा कि सोने पर सुहागा। लेकिन यहाँ हम सुहागे का एक और इस्तेमाल बताने वाले हैं जो कि बहुत ही आसान है। गला ख़राब हो, खांसी हो, दमा हो, खुश्क खांसी हो या बहुत पुरानी खांसी, इलाज कीजिए सुहागा के साथ। इंग्लिश में इसको बोएक्स कहते हैं। सुहागा आसानी से दस्तयाब होने वाली चीज़ है। इसको तवे पे रख के हल्की आंच पर खिल कर लें और इसको ग्राइंड करके पीस लें बारीक और दोबारा खिल कर लें ताकि अंदर रहने वाली कोई भी गुठली वो भी सॉफ्ट हो जाए। खालिस शहद दस्तयाब हो तो बेस्ट, वरना कोई भी ब्रांड का शहद ले लें और इसका 1 चम्मच शहद और इसमें 1 चुटकी सुहागा की शामिल कीजिए। अच्छे से मिक्स करके इसको सुबह और शाम 1-1 चम्मच इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह ये बहुत फ़ायदेमंद है, ख़ास तौर पर छोटे बच्चों के लिए तो बहुत ही मुफीद है। और जी, देखते रहिए ग्रैंडमा रूटीन्स।